गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। फिर एक बार फिर हम हाजिर हो चुके हैं। तो आज हमारी रूटीन का दिन ये है कि मैं ट्यूशन से आ गया हूँ। हफ्ते का दिन है। अभी टाइम आपको बताता हूँ, 1 मिनट। टाइम घड़ी में पहनी ना, टाइम खैर है 1 मिनट। बाइक खड़ी है हमारी। टाइम आपको दिखाऊँ तो 1 कट हो रहे हैं टाइम। और ये है बाइक, चेक करें, बहुत गंदी हो गई है। बाइक धोनी है, लेकिन अब मसला ये है कि इधर हमने बटन लगाया है इस लाइट का, इसको भी बंद किए, इसको भी बंद किए, वरना ये शॉर्ट हो जाते हैं, ठीक है ना। और चेक करें कितनी गंदी हालत हुई हुई है बाइक की, इसलिए अभी हम बाइक को धो रहे हैं। लेकिन मसला ये है कि इधर पाइप नहीं टाइट हो रहा मेरे से, तो इधर मोबाइल रखता हूँ और पाइप टाइट करता हूँ। और आप देखो, मैंने सेटिंग करनी पड़ेगी मोबाइल की। देखता हूँ 1 मिनट, सेटिंग करके आता हूँ। तो बाइक शेक तो हमने धो ली है। उसके बाद मोबाइल में स्टोरेज ख़त्म हो गई थी, इसलिए हमने और वीडियो नहीं बना पाए। चेक करो कितनी शाइन मार रही है, शाइन चेक करो सिर्फ। तूने नहीं दी, मैं तो मैंने भी साथ दी है, तू तो आखिरी में आया है। वीडियोस मेरी पास बीच में स्टोरेज खत्म हो गई थी, मैं आपको बता रहा था। चेक करो, इसके भी 2-3 शॉट्स भी लेने हैं। इसको जरा स्टार्ट कर, किधर गया? मैं स्टार्ट करता हूं, क्योंकि फ्री हो जाता है ठीक है। बाइक पास में लगा, ये चेक कर, ये होगी शॉट पीछे। यार ना कर, मेरा क्या मसला है तुझे? भाई मैंने सीधा नहीं बोला, ये छोड़ ना मेरा। ओके भाई, ये देखिए ओए पेट्रोल बनता। ओ मोए ओए अभी लेके खाना है। गाइस ये लोग भी देख लो और फिर बाद में दूसरी लोग भी देख लेना। गाइस रख मेरे गाइस चेक करो, कुछ ये लोग का ये क्यों आ रहा है, चेक करो ये लोग का ये काम नहीं बचे अभी। गाइस अब इसका कितनी बार ब्रेक कर दिया बाइक इसकी, यही चल गया ना बात है ये इसको मैं शेयर करता हूं। कोई बंदा क्या बात है, ये देखिए चौकी मारने वाला भी, ये देखिए चल। हेलो गाइस, लाइक करो शेयर करना मत भूलना दोबारा करो। चलो कैसा पकड़ सीधा नहीं मत और बंद कर वीडियो। गाइस इस चबल ने पकड़ ली थी, इसलिए वीडियो ख़राब हो गई थी। चेक करें, अभी हमने निकाली है चेक करने के लिए। इसकी पानी निकालेंगे, पानी से गिर रहा है। ओए पकड़, अब सही पकड़ी। मोबाइल गिराया ना तूने, फिर देखी भाई। छोड़, सबर कर, बंद कर। फिर मैंने अब कोई पंगा ना करूं। सर जी अबू ऐसे भी मेरा व्लॉग देखते हैं ना। नीचे कर मोबाइल।
गीली है। अभी फिलहाल बस अभी हम गीला कर दिया सारा। तो गाइस अभी फिलहाल मैं बाइक से एक दौड़ लिया, एक चक्कर भी मार लिया। अभी हमने बस अंदर जाना है, खाना शाना खाते हैं, उसके बाद आपसे मिलते हैं। ये मैं दुबई से आई हूँ, उससे भी तो गाइस फिर कल जो है ना हम रात को लेट हो गए थे, आगे से तो खाना खाए, उसके बाद थकावट सी हो रही थी, नींद भी बहुत आई हुई थी। तो फिर उसके बाद मैं सो गया। फिर मैंने कहा सोचा कि व्लॉग फिर सुबह एंड कर लेंगे। फिर सुबह मैं उठाऊँ, नाश्ता किया, उसके बाद नहाया हूँ। नहाने के बाद तो अभी मैंने सोचा कि व्लॉग एंड कर लेते हैं। आज फिर एक व्लॉग बनाना है, व्लॉग मैं बनाई जा रहा हूँ। एडिटिंग के लिए मेरा कोई है नहीं, ये एडिटिंग करके नहीं दे रहा। तो देख लो गाइस, इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आप मुझे डीमोटिवेट कर रहे हो। सब्सक्राइब मोटिवेट नहीं कर रहे हो यार, क्यों नहीं कर रहे हो? लाइक किया नहीं किया, सब्सक्राइब किया नहीं किया? मैंने किया, आपने भी नहीं किया होगा। आपको भी तपा मारूं? इसको तपा नहीं मार सकते गाइस, बड़ा है मेरे से, फिर मार देगा मुझे। हैं वही तपा कैसे मारूंगा तुझे? ओए बस गाइस, इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। फिर मिलेंगे किसी नए ब्लॉग में, किसी नए टॉपिक।